अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल नुटक्राम्स। आज हम इस वीडियो में रेस्पिक्यूर डी सिरप के बारे में जानेंगे। इसके यूजेस, बेनिफिट्स और प्राइस के बारे में बात करेंगे। इस सिरप को कोरोना कंपनी ने बनाया है। इस सिरप को 3 कॉम्बिनेशन से बनाया गया है, जिसमें क्लोरोफेनरामाइन मेलिएट, डेक्स्ट्रोमिथॉर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड और फिनाइलेफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड है। क्लोरोफेनरामाइन मेलिएट एंटी एलर्जिक है, जिससे एलर्जी सिम्टम्स जैसे कि रनी नोज, वाटरी आइज और स्नीजिंग कम होती है। डेक्स्ट्रोमिथॉर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड की मदद से खांसी कम होती है और ब्रेन के कॉफ सेंटर की एक्टिविटी भी रिड्यूस होती है। इस सिरप को मेनली ड्राई कॉफ के ट्रीटमेंट में यूज किया जाता है। रेस्पिक्यूर डी सिरप को लेने से थ्रोट इरिटेशन कम होती है और गले में दर्द भी कम होती है। इस सिरप को लेने से नोज ब्लॉकेज भी क्लियर होती है। फ्रेंड्स, रेस्पिक्यूर डी सिरप को बड़े हो या बच्चे कोई भी यूज कर सकते हैं। डोसेज की बात करेंगे तो बड़े लोग 10 ml दिन में 3 बार ले सकते हैं और छोटे बच्चों की बात करेंगे तो 2 से 3 साल के बच्चों को 2.5 ml दिन में 3 बार दीजिए और 4 से 5 साल के बच्चों को 5 ml दिन में 3 बार दीजिए। ये 60 ml की बॉटल 72 रुपीज में मिल जाएगी। फ्रेंड्स, तो ये थी आज की वीडियो। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जानने के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स।